Good morning students and good morning parents एवं मोर स्नेह भरा नमस्कार। आज आम पुणी थे एक प्रथम श्रेणी इंग्लिश पढ़ेबा एवं ऑलरेडी 1 2 3 10 पर्यंत रिवाइज कर सारी एवं भोवेल पाठ को जीवा। भोवेल हूँ आमर स्वर वर्ण। आम जानी आमर स्वर वर्ण ओडिया किंतु आम आज इंग्लिश स्वर वर्ण जानिबा जोड़ा आमर ए टू जेड भितर आमर स्वर वर्ण अच्छी। स्वर वर्ण हूँ 5 प्रकार। एक है ए ई आई ओ यू। ये 5टा आमर पद बा ये 5टा आमर लेटर हूँ स्वर वर्ण कहवा। आउ जहाँ रहिला आमर ये 5टा लेटर्स को छाड़देले आउ जहाँ रहिला ताहा हूँ आमर सब व्यंजन वर्ण माने कॉन्सोनेंट। ठीक अच्छे। तापरे आमर आसला एठी देला ए ठू नहीं कि जेड पर्यंत। ठीक अच्छे। ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू भी डबल एक्स वाई जेड। ठीक अच्छे। तो ये है आमर कौन ए टू जेड नहीं कि लेटर्स मान अच्छी। यही लेटर्स भर आमर हूँ 5टा हूँ स्वर वर्ण कोड़ा कोड़ा ना ए। ठीक अच्छे। तापर आसब ई आई ओ यू। ए ई आई ओ यू ये 5टा जो लेटर्स अच्छे 5टा हूँ आम कह स्वर वर्ण बा वोवेल इंग्लिश में वोवेल कहवा। आउ बाकी जहाँ रहा यही हूँ आमर हूँ कॉन्सोनेंट माने व्यंजन वर्ण। ठीक अच्छे। वोवेल हूँ ठीक अच्छे ए ई आई ओ यू जहाँ को आम कहवा को ओडिया रे स्वर वर्ण। ठीक अच्छे। देख ये आमर ए ठू नहीं कि आमर जेड पर्यंत है। तो जेड पर्यंत है आउ जहाँ रहा आम ये लिखिले ए ई आई ओ यू लिखिले आमर ये स्वर वर्ण। आउ जहाँ रहा ताहा हूँ आमर व्यंजन वर्ण। आउ कौन रहा ना बी सी डी लिखा। कौन कौन रहा आमर बी सी डी एफ जी एच जे के एल एम एन पी क्यू आर एस टी भी डब्ल्यू एक्स वाई जेड। ठीक अच्छे। आमर ए ई आई ओ यू छाड़िला परे आउ जहाँ रहा ये जी जहाँ रहा ये हूँ आमर व्यंजन वर्ण। ये आमर कौन ना व्यंजन वर्ण। ठीक है। यही सब आमर व्यंजन वर्ण। आउ जो रहा ये आमर हूँ कौन स्वर वर्ण। तो आज आम पढ़ा स्वर वर्ण विषय। ठीक अच्छे। ये आसला साउंड ऑफ वोवेल ए जोड़ा आमर कंठर जात हुए। ठीक अच्छे। तो ए पढ़ा ए हूँ आमर लेटर्स फर्स्ट लेटर हूँ ए। तो ए विषय आम किसी जाना आज लेसन 1 कौन ना शॉर्ट साउंड छोट स्वर आम पढ़ा कमी ना बैट। तो बैट आमर कौन छोट स्वर किंतु आमर कौन अच्छे बी ए टी ये ए अच्छी ना। तो यहाँ जो बैट है मात्रा कौन हम तो ये आमर एटा हूँ कौन ना सर्ट साउंड हो जाए छोटे हो जाए बेट बेट ब आसला ट आसला किंतु एटा आमर कौन है अड़ा रहीगला ना नहीं सेमती। तो कौन है ना बेट माने खेलना बाड़ी सी आर कार माने कौन कार बी ए जी बैग माने मुणी बी ए एल एल बॉल माने कौन पेंडु एफ ए एन फैन माने कौन पंखा जी ए टी ई गेट माने कौन फाटक सी ए
पी कैप माने कौन टोपी CART कार्ट माने आमर बलद गाड़ी जोड़ा आम बहीकि नियंती जो जो जेकोसी गाड़ी हो जोड़ा आम बहीकि नियंती ताको आम कार्ट कहबा ठीक अच्छे। तो ये आमर कौन हम CRT कार्ट माने कौन हम बलद गाड़ी हम ठीक अच्छे। तो साउंड ऑफ वोवेल रो आम जानिले कि शॉर्ट साउंड रे जोड़ा आमर ए रही मझी अक्षर रे से हैला आमर कौन ना वोवेल साउंड ए जमती आमर कहबा कैट CAT कैट। तो कैट ए हैला कौन हैला ना कैट रो आमर स्वरबर्ण मझी रे रहला आमर स्वरबर्ण कौन ना आमर वोवेल साउंड टा कौन ना मझी रे रहला CAT कैट किंतु कौन कहबा आम प्रोनाउंसिएशन रे ना कैट। कैट आसला माने कौन सी आसला लास्ट टी रहा बड़ साउंड रे आमर रहा किंतु आमर एटा कौन रहा ना शॉर्ट साउंड हो गला जहाँ फल आम आपको कौन कहबा साउंड ऑफ वोवेल ए। सेमती आमर आउ कौन अच्छी देख एटी मध्य से केतटा आमर वर्ड माने देछि आमर कौन ना राइमिंग वर्ड माने कौन राइमिंग वर्ड माने आमर जोड़ा मित्र अक्षर कौन ना जोड़ा अक्षर आमर लेटर्स माने अलग थे कि हम जिते स्वरबर्ण रे उच्चारण कर मिसिकी स्वरबर्ण उच्चारण होता है केमती केमती ना कैट फैट हैट रेट। देखो आमर लेटर्स माने डिफरेंट भिन्न प्रकार अच्छी किंतु आम CAT कैट FAT फैट HAT हैट RAT रेट उच्चारण आमर सामान आसमती रेट खेट पेट मेट सब आसला कौन हेट रेट सब आसला किंतु आमर लेटर्स अलग अच्छी कि उच्चारण आमर कौन एटा शॉर्ट साउंड रे उच्चारण हो कैट पेट हेट रेट एमती कले आर आउ टी कि उच्चारण होटा आमर कौन ना शॉर्ट साउंड हो जाऊँगी आउ कौन यटा को आम कह राइमिंग वर्ड जोड़ा आमर मित्र अक्षर माने मिसिकी जाए कि लेटर्स माने अलग थाए कि स्वरबर्ण आमर उच्चारण कला समय आमर कौन ना समान उच्चारण रे आसी थाए। एटा आसला बेग वेग लेग टेग रेग। आमर लेसन 1 सरी सारी एवं जी लेसन 2 को जोड़ा कि आम पुणी थर लिखाई ना साउंड ऑफ वोवेल ई आम स्वरबर्णर ई पुणी पढ़ा मुझे आगुड़ पढ़े सारी कौन पढ़ले ना स्वरबर्ण हो 5 प्रकार कौन कौन ना ए ई आई ओ यू एवं पढ़ा ए सरला पर आम कौन पढ़ा ई। तो ई आमर कौन अच्छे यहाँ कौन शॉर्ट साउंड हो माने उच्चारण आमर शॉर्ट जो जमती आमर ए पढ़ले केमती ना बेट केट एट जमती पढ़ले आमर ए जो आमर मझीरे रही जो एटा सेटा कौन है ना आमर शॉर्ट साउंड आसे माने छोट स्वरबर्णर उच्चारण हुए सेमिति आमर जो ई आमर जो वोवेल स्वरबर्ण अच्छी तार मध्य आम उच्चारण कौन ना छोट बा छोट साउंड रे ही जीव केमती ना हैन हैन हेच एवं एन उच्चारण बड़े आसे किंतु ईटा आमर कौन ना छोट स्वरबर्ण रे उच्चारण केमती हैन हैन आसला माने कौन हे ह आसला आ न आसला किंतु मझे ई आसला ई आमर उच्चारण है कि नाई सेमती आमर इंग्लिश रे मध्य HEN हैन किंतु ईटा आमर जहाँ फल स्वरबर्ण जो आमर कौन है यहाँ शॉर्ट साउंड रे परिणत है। सेमती पी आम पी माने आमर मटर आमर कौन ट्री TRE देख HEN हैन तो लास्ट एन टा कौन है आमर उच्चारण हो किंतु एठी TREE ट्री टी आर उच्चारण हो कि ई आमर उच्चारण होनी जहाँ फल ये आमर साइलेंट रही जाऊँगी जहाँ फल आमर शॉर्ट साउंड हो जाऊँगी। आ कौन आसला BED बेड बेड माने आमर कौन खट शोबा खट ना नहीं तो ईटा आमर कौन छोट उच्चारण है सेमती सिप पी आमर उच्चारण हो लास्ट किंतु ई उच्चारण ईटा आमर से शॉर्ट साउंड जीव NET नेट मान जाल PG पिग माने खुंटी आमर MEAT मीट माने मांस। तो यही भाव में मु अर्थ आर देदेवी तुम मैंने आपको भलसे पढ़ी ओडिया अर्थ घोषिकी मत व्हाट्सएप जरिए सेंड कर रही पुणी आम नेक्स्ट क्लास रे साक्षात करवा। विदाय नौ नमस्कार।